के अंदर से ही गुजरना पड़ रहा है। ये देखें यहाँ का व्यू, ये मेरी शॉप। तो मैं अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं गांव का नज़ारा। और ये गांव सी लोकल सी प्लेस है। यहाँ पे गोबर के ढेर लगे हुए गांव में, जैसा कि होते हैं, क्योंकि जानवर होते हैं तो ये सब होता है। तो यहाँ पे गली का मनाजिर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। छोटी सी गली है। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं, मैं गली के अंदर से हूँ, एंटर हो गया हूँ। ये मैं गली के अंदर से हूँ, एंटर हो गया हूँ। इतनी मतलब हल्की फुल्की गली है, जैसे सिटी में होती हैं, लेकिन ये फिर भी उससे थोड़ी बड़ी है। सिटी में बहुत शॉर्ट गलियाँ होती हैं। तो यहाँ मैं निकल चुका हूँ। लुक देखें, अब मैं पहुँचने वाला हूँ अपनी शॉप पे। मैं आप लोगों को शॉप पे चल के दिखाता हूँ। ये मेरे फ्रंट कैमरे से जो व्यूज़ आ रहे हैं वो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। पहले यहाँ पे रास्ता था, अब रास्ता बंद हो गया। मैं पानी के अंदर से गुजरूंगा, आप लोगों को दिखाता हूँ। यार इतनी ठंडा पानी है। ये देखें, ये सारा रास्ता जो है ना बैन हो चुका है, समझ लो। अब यहाँ पे पानी के अंदर से ही गुजरना पड़ रहा है। ये देखें यहाँ का व्यू, ये मेरी शॉप। तो मैं शॉप को ओपन करने लगा हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।